अरे ये भी मोबाइल बा तो ठीक है हो बेटा। नहीं, ये एकदम सस्ता मोबाइल हो। 2025 में भी हम यही मोबाइल चलेबे। ओई तो रखे कहो लो हम बोला जो लेके आईफोन लेबे, ले हेलो पैसा तो काय लागल। वो मुखीवा के बेटवा S24 लेके हमरा चिढ़ावे, बस तोरा चलते। पापा से ऐसे नहीं बात करल जाता है भाई। अरे पापा के नहीं बोल रही यार, वो मुखीवा के बेटवा साला कंपटीशन करता, तू कर साला। और वो विधायक के बेटा थार देखाबे, अबे आग लगा दो खरवा में। अरे बीपी बढ़ जाएगा बाबू, बैठ जाओ बैठ अबे तोर माथा में बैठ जिए, देखने रहनी बतिया रही है हम। बोलो बोलो शायरी बोलो तो जरा। दोस्ती के हवाले से, कोई दोस्ती कभी पुराना नहीं होता, बात ना कहने से कोई बेगाना नहीं होता। दोस्ती में तो पूरी आती रहती है, पूरी का मतलब पुराना नहीं।